الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله 22 ذوالحجہ 1441 ہجری 13 اگست 2020 یوم الخمیس جمعرات تھرسڈے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں جیسے میں نے پہلے عرض کیا اسلامی حکومت جتنی پھیلی ہے اور خلفاء کو ان کے دور میں یہ واقعات نہیں ہوئے. حضرت احنف بن قیس یہ کہتے ہیں, یہ روایت جو ہے المختار من مناقب الاخیار صفحہ نمبر 53 جلد اول میں ہے, المختار من مناقب الاخیار پیج نمبر 53 والیوم 1. وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں ایک ہمارا جو جنگ کے لیے فتوحات کے لیے عراق کی طرف روانہ کیا, ہمارا سریہ ہماری فوج جو ہے عراق روانہ ہوئی. اللہ کے کرم سے عراق ہم نے فتح کر لیا اور فارس شہر جو آج عراق کے نام سے ہی ہے, یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتح ہوا ہے. روم کے بعد کسی کی طاقت مانی جاتی تھی تو یہ بادشاہ تھے قیصر و کسرا جو تھے, اس وقت کے سپر پاور تھے, یہ لوگ بھی بہت بڑے, بہت طاقتور, بہت زیادہ جنگ کے ماہر. آج کل بھی آپ دیکھتے ہوں گے ان کے آتے ہیں, دکھایا جاتا ہے ان کو بہت, ایرانیوں کو, عراقیوں کو. یہ فتح ہوا, یہ آگ کے پجاری تھے, یہ لوگ کرسچن جو تھے, یہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مان بیٹھے تھے, اور یہ لوگ جو تھے یہ مجوسی آگ کے پجاری, ایران میں, یہاں عراق میں. یہ سب جب فتح ہوا تب وہاں پر اتنا مال غنیمت ہاتھ آیا, اتنا کچھ خزانہ, اتنا سونا, حضرت احنف بن قیس کہتے ہیں کہ ہمیں وہاں پر سفید ململ جیسے, یعنی ایک دم الگ عمدہ اور اعلیٰ کپڑے بھی ملے, کپڑے بھی ہم نے اپنے ساتھ میں لیے. اور صحابہ نے کچھ جب واپس لوٹے مدینہ المنورہ, جو ساتھ میں جو صحابہ اور تابعین تھے, کچھ کپڑے انہوں نے پہن بھی لیے اس میں کے اچھے عمدہ کپڑے. حاضر دربار خلافت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں حاضر ہوئے, آپ کے سامنے ہوئے, لیکن دل میں تو یہ سوچ رہے تھے کہ ہمیں شاباشی ملے گی, ہم نے اللہ کے کرم سے اب عراق بھی فتح ہو گیا, فارس بھی فتح ہو گیا, تو ہمیں امیر المومنین جو ہے شاباشی دیں گے. لیکن ہوا یہ کہ آپ ان کو دیکھ ہی نہیں رہے, ان سے روح گردانی کر رہے ہیں, چہرہ گھما لے رہے ہیں, بات بھی نہیں کی, ان کی طرف توجہ نہیں کی. جتنے تھے سب ایک دم پریشان ہو گئے کہ کیا ہو گیا, کیا ہوا, امیر المومنین ہم سے روح گردانی فرما رہے ہیں, ہمیں دیکھ بھی نہیں رہے, بات بھی نہیں کر رہے, کوئی بات ہو گئی ہم سے, لگتا کچھ غلطی ہو گئی. فوراً اب کس سے پوچھیں, تو کہا ان کے بیٹے ہیں ان سے پوچھتے ہیں نا, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اتنے بڑے صحابی, ان کو تو اپنے والد کے بارے میں, ان کی عادتوں کے بارے میں ضرور معلوم ہوگا, ان سے پوچھتے ہیں. ڈھونڈ کر کہاں ہے تو پتا چلا مسجد نبوی شریف میں بیٹھے ہوئے. مسجد نبوی شریف یا کسی وہاں پہ, یہاں پر صرف مسجد لکھا ہے, وہوا جالسن فی المسجد, ابھی کون سی مسجد ہے وہ نام نہیں. مدینۃ المنورہ تو غالباً مسجد نبوی شریف ہی ہوگی. ان کے پاس پہنچے
कहने लगे दिल का हाल कि हमारे दिल पर क्या गुजर रही है, आपके वालिद मोहतरम हमसे बात भी नहीं कर रहे, हमें देख भी नहीं रहे, आखिर क्या कर दिया हमने। अब्दुल्ला इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं तुमने क्या किया। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर ने तुम्हारे बदन पर वो लिबास देखा है जो कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं पहना, उनके बाद कभी खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने वैसा लिबास नहीं पहना। वो लोग तो सादगी वाले थे, सादा कपड़े पहनते थे, तुम्हारे बदन पर आज आला कीमती लिबास है, ये देखकर अमीरुल मोमिनीन तुमसे रू गर्दानी फरमा रहे हैं, तुमसे बात नहीं कर रहे। तसव्वुर करने की बात है, सोचने की बात है, क्या हमारे इन खुलाफा की ये आमाल जो थे ये सब अगर नहीं होता तो इस्लाम में ये रौनक, ये नूर इस्लाम का नहीं होता। इस्लाम का ये जो आज तक इस्लाम कायम है ये इन्हीं लोगों की सादगी की वजह से, लिल्लाहियत की वजह से कायम और कयामत तक कायम रहेगा। ये लोग अगर दुनिया तलबी में पड़ जाते, दुनिया की मोहब्बत अपना लेते तो हमारा तो कहीं कोई पुरसाने हाल ना होता। और फिर यही हुआ, जब तक कि लिल्लाहियत रही, जब तक के इस्लाम को सबसे आगे रखने की चाहत रही, मुसलमानों की धाक पूरी दुनिया पर बैठी रही। जैसे जैसे हमारे उमारा, खलीफा नहीं कहूंगा, बाद में तो उमारा आने लगे, बादशाह आने लगे, फिर जैसे जैसे उनके दिलों में राज, आज भी सामने दिलों में दुनिया की मोहब्बत है तो दीन की कामयाबी दिखाई नहीं दे रही। पूरी दुनिया हदीस पाक में ऐसे टूटेंगे तुम्हारे ऊपर जैसे भेड़िया भी टूटता है बकरियों पर। पूरी दुनिया मिलकर के मुसलमानों को मिटाने पर तुली हुई है, अल्लाह रहम करे। आमीन जय नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब इन सहाबा ने, ये जो लश्कर वाले जो थे, सहाबा ताबईन वगैरह, जब ये सुना तो फौरन कहते हैं लौटे हम फौरन अपने घर की तरफ, अपने अपने घरों को, अपनी अपनी मंजिलों को लौटे, और जो कुछ हमने वो लिबास पहने हुए थे बदलाव से अपने पुराने लिबास पर आ गए, पुराना लिबास पहना। और अब जा करके हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अनहु के दरबार में आपके सामने हाजिर हुए तो अब ये हाल हुआ कि हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जैसे ही उन्होंने हमें उस पुराने लिबास में देखा तो खड़े हो गए, खड़े हो गए अपनी मसनद से और हमारे पास खुद आए और आकर के हम पर सलाम किया, सलाम करने लगे हम सबको। कैसे सलाम किया वो भी देखिए, फकामा फसल्लमा अलैना अला रजुल रजुल, एक एक आदमी को सलाम कर रहे हैं, मुसाफा कर रहे हैं, एक एक आदमी को। जी जो जो उनके दिल टूटे थे वो उनकी दिल जोई भी फरमा दी, एक एक को ऐसी इज्जत दे रहे हैं, सलाम कर रहे हैं। और आगे सुनिए, वा युआनिकु मिन्ना रजुलन रजुला, एक एक शख्स से, एक एक आदमी से जितने लश्करी थे सिर्फ सलाम नहीं कर रहे बल्कि आगे बढ़कर गले लगा रहे हैं, युआनिकु मुआनका कर रहे हैं, गले मिल रहे हैं। ये लफ्ज पेज नंबर फिर से सुन लीजिए, ये कोई ऐसी वैसी किताब नहीं है जो मैं आपको एक जरूरी चीज बताने जा रहा हूं, इसलिए कह रहा हूं। जो इसके मुसन्निफ है मुजद्दिद्दीन अबी सआदात अल मुबारक बिन मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अश्शैबानी, इनको इब्न असीर भी कहा जाता है, अल जजरी, इमाम जजरी, इनकी जो वफात हुई है
ये सना 606 हिजरी में हुई, यानी आज से 800 साल पहले, 800 साढ़े 800 साल पहले इनकी इनका विसाल की तारीख है। तो ये किताब इन्होंने और भी पहले लिखी है, यानी ये इतनी पुरानी किताब है, जबकि बरेली शरीफ में ये सब कुछ जो हम पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि बरेली से शुरू हुआ है सब, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है। एक बात मैं अर्ज करना चाहता हूँ, वो सुनिए। वो कहते हैं कि एक एक आदमी से सलाम भी किया और मुसाफहा गले लगाए, मुआनका किया, खुशी का इजहार फरमाया, सबको गले लगाए, सब एक एक लश्करी से गले लगे। अब यहां पर जो मेरा हमारी जो गुफ्तगू चल रही थी वो ये कि सिर्फ लिबास जो था उम्दा आला किस्म का कीमती लिबास था, इस पर आप नाराज हो गए, और जैसे ही लिबास वही पुराना वही सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत वाला लिबास बदन पर देखा तो खुश हो गए, मुबारकबाद पेश करने लगे, गले लगाने लगे। तो यहां पता चला कि हजरते उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अनहु ने खुशी का इजहार करने के तौर पर तमाम लश्कर वालों को एक एक को गले लगाया, तो खुशी के वक्त में गले मिलना ये सुन्नत रसूल, सुन्नत खलीफा, सुन्नत सहाबा है रजी अल्लाह ताला अनहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ा अफसोस होता है जब आजकल के कुछ नाम लेवा मुसलमान मुसलमानों की रिवायतों पर सवाल उठाते हैं और अजीब अजीब सवाल करते हैं, कहते हैं ये ईद के दिन गले मिलना कहाँ से साबित है? ईद के दिन जो गले मिलते हैं ये साबित नहीं, बिदअत है। बिदअत बोल भी नहीं सकते, बिद्दत बिद्दत गाते फिरते हैं। ईद को गले मिलने को भी बिदअत कहते हैं। तो मुझे बताइए कि आदमी खुशी के वक्त गले मिल रहा है तो कौन सा हराम काम कर ले रहा है, जबकि यहाँ पर साबित है कि खुशी का इजहार करते हुए खुद अमीरुल मोमिनीन ने भी तमाम लश्कर वालों को गले लगाया। तो ईद का वो दिन भी खुशी का दिन होता है, तो खुशी का इजहार करते हुए अगर कोई मर्द मर्द से और खवातीन खवातीन से गले मिल रही हैं तो इसमें कौन सा गुनाह कर रहे हैं, कौन सा हराम काम कर रहे हैं? बल्कि यहां से तो पता चल गया कि ये सुन्नते सहाबी अदा कर रहे हैं, सुन्नते रसूल अदा कर रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये मैंने पहले किताब का हवाला भी दिया, किताब कब लिखी गई वो बताया, बरेली शरीफ में तो नहीं लिखी गई है और बरेली से शुरू नहीं हुआ, ये आला हजरत ने इसे शुरू नहीं किया, ये पहले कहाँ से चला। तो हम तो इनके दामन को पकड़े हुए हैं भाई, हम पुराने रिवायतों पर पुराने अकायद पर चलते रहेंगे, और गुमराह लोग नए नए अकीदे नए नए फितने गढ़ते रहेंगे, बस हमें अपने अकायद पर कायम रहना है और गुमराहियत से अल्लाह हमें बचाए रखे। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। यहाँ पर एक वाक़या मुझे, हालांकि वक्त हो रहा है पर थोड़ा मुख्तसर बयान कर दूँ। महमूद और अयास के वाक़यात आपने बहुत सुने होंगे, महमूद गजनवी जो बादशाह हैं उनके ये खास गुलाम थे अयास। इनका ये मामूल था कि रोजाना एक कोठरी एक कमरा इन्होंने बनाया था, उस कमरे में जाकर रोजाना कुछ देर के लिए दरवाजा बंद करके अंदर रहते फिर बाहर आ जाते, काफी दिन हो, हमेशा ऐसे ही होता है। और जहां पर किसी को तरक्की मिलती है तो जलने वाले बहुत पैदा हो जाते हैं, इनके भी हासिदीन इनसे जलने वाले बहुत से थे। इन्होंने बादशाह को चढ़ाना शुरू कर दिया कि देखो ये रोजाना कमरे में जाता है, बंद होता है, ये क्या करता है पता नहीं, आपके खिलाफ साजिशें करता है या कुछ माल जमा करके रखा है, खजाना छुपा के रखा है, पता नहीं क्या बात है, दरवाजा खोलता नहीं, अंदर रहता कुछ देर फिर बाहर आ जाता है। जलने वाले क्योंकि ये अयास जो थे ये बहुत करीब आ गए थे महमूद गजनवी के, बहुत खास गुलाम थे, इनके बहुत से वाकयात हैं। बादशाह को चढ़ाया, बादशाह तो चढ़ाने में नहीं आए, बहके नहीं, लेकिन इनके तसल्ली के लिए बुलाया अयास, ये देखो ये क्या कह रहे हैं, तुम उस कमरे में जाते हो और दरवाजा बंद कर देते फिर बाद में काफी देर के बाद बाहर आते हो, आखिर वहां पर है क्या उस कमरे में? तो कहते हैं हुजूर अब आप लोग, इन लोगों ने एतराज किया है, आप पूछ रहे हैं तो बता दूं कि मैं जब आपके पास आया था, जब आपके पास मैं इस सल्तनत में आया, आपने मुझे जगह अता फरमाई, तो
जो कपड़े जो चप्पल जूते मैंने पहने हुए थे उन सबको मैंने समेट कर छुपा कर यानी संभाल कर रखा हुआ है। रोजाना उस कमरे में जाता हूँ, अपने ये जो आपके आला कपड़े जो मुझे अता हुए हैं वो उतारता हूँ, वो पुराने कपड़े पहनता हूँ, वही जूता पहनता हूँ, उसी पुराने लिबास में आकर अपने आप से कहता हूँ कि अय्याज, आज तू जो इस मकाम पर पहुंचा हुआ है इस पर फूला मत संभालना, इस पर अकड़ना मत, तेरी असलियत ये है, तू ये गरीब था, ये तेरी असलियत है, अपनी असलियत को मत भूलना। अपने आप को पुरानी चीजें याद दिलाता हूँ, वो कपड़े पहनता हूँ और फिर कुछ देर बाद वापस आ जाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला उन्होंने किया, यहाँ पर उसकी झलक दिखाई दे रही है कि इंसान चाहे कहीं भी पहुंच जाए उसे अपनी असलियत नहीं भूलनी चाहिए, क्या है उसे हमेशा याद रखना चाहिए। काश अल्लाह हमें ये जज्बा अता फरमाए, कितना भी पैसा आ जाए, कितने भी दौलतमंद बन जाए, अपनी असलियत से पीछे नहीं हटना चाहिए। परवरदिगार हमारे इस असलाफ के इस अमल को हमें भी थोड़ा सा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।